फैक्ट नंबर 1, एक नया जन्मा कंगारू इतना छोटा होता है कि एक चम्मच में भी आ सकता है। फैक्ट नंबर 2, कीवी दुनिया का एकमात्र ऐसा पक्षी है जिसके पंख नहीं होते हैं। फैक्ट नंबर 3, बूम सैलन नामक के सांप के काटने पर शरीर के सभी छेदों में से खून बहना शुरू हो जाता है। फैक्ट नंबर 4, छिपकली एक समय में दौड़ सकती है या सांस ले सकती है, दोनों काम एक साथ नहीं कर सकती। फैक्ट नंबर 5, जेली फिश में दिल और दिमाग दोनों नहीं होते हैं। फैक्ट नंबर 6, एक ब्लू व्हेल इतना बड़ा होता है कि सिर्फ उसकी जीभ का ही वजन लगभग एक हाथी के बराबर होता है। फैक्ट नंबर 7, हर साल शीशे से टकराकर लगभग 1 बिलियन पक्षी मर जाते हैं। फैक्ट नंबर 8, पेंगुइन के शरीर में खारे पानी को शुद्ध जल में बदलने की अद्भुत क्षमता होती है। फैक्ट नंबर 9, हंस अपनी पूरी जिंदगी एक ही पार्टनर के साथ बिताते हैं। अगर कभी किसी एक की भी मृत्यु हो जाए तो दूसरा भी उसके गम में धीरे धीरे मर जाता है। फैक्ट नंबर 10, धरती पर इतनी चिटियां हैं कि दुनिया के हर व्यक्ति को अगर ये चिटियां बराबर बांटी जाए तो हर व्यक्ति को लगभग 10 लाख चिटियां मिलेंगी।